ग्राम पंचायत मूलपारा में सर्दी, जुकाम, खांसी जैसे लक्षणों से पीड़ित लोगों की ली जा रही जानकारी। ग्राम पंचायत मूलपारा में आज सुबह 10 बजे से पंचायत के जीआरएस, सचिव, पटवारी, एएनएम कार्यकर्ता, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के द्वारा घर घर जाकर सर्दी, खांसी, बुखार जैसे लक्षणों से पीड़ित व्यक्तियों की जानकारी ली जा रही है। साथ ही आज पंचायत भवन में कोरोना वैक्सीनेशन होना था, जिसमें वैक्सीनेशन के लिए एक भी व्यक्ति नहीं पहुंचा। स्वास्थ्यकर्मी सुबह 10 बजे से बैठे बैठे 5 बजे वापस बिना वैक्सीनेशन किए अपने अपने केंद्रों पर पहुंचे।